अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब। उम्मीद करती हूँ आप सब ठीक होंगे। मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, आज आपके साथ टी टाइम केक की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। इसको एंड तक लाजमी देखिएगा, इंशाल्लाह आपको पसंद आएगी। अगर शाम की चाय बना रहे हो तो उसके साथ आप ये केक बना लें, बहुत मज़े का लगता है। या अचानक आपके घर मेहमान आ रहे हैं तब भी आप ये जल्दी से बना लें, बहुत जल्दी बन जाता है और इसका ख़र्चा भी कम है और बन भी जल्दी जाता है। तो जिसके लिए मैंने यहाँ पे 4 अंडे ले लिए हैं। इसकी जर्दी और सफ़ेदी को सेपरेट कर लेना हमने, और जो वो सफ़ेदी है ना, हमने उसको जग में ऐड कर दिया और जो जर्दी है हमने ना इसको बाउल में शिफ्ट कर दिया है। अच्छा, आप पिछली दफ़ा जो मैंने आपके साथ रेसिपी शेयर की थी वो इलेक्ट्रिक बीटर से मैंने बनाया था केक, तो आज मैं जग में बना रही हूँ, जूसर वाले जग में। फिर इस जर्दी में मैंने ऑयल डाल दिया। अच्छा, ये देखिए मेरे पास ऑयल था पूरा कप, इसमें से मैंने थोड़ा ऑयल निकाल लिया। इसकी जगह मैं बटर ऐड कर दूँगी। अगर आपके पास बटर नहीं है तो आप सारा ऑयल डाल दें। फिर ये भी मिक्स कर दूँगी। अच्छा, बटर डालने से ना ये केक बहुत मज़े का बनता है, सॉफ्ट सा बनता है। तो अगर आपके पास नहीं है तो आप इसको स्किप कर दें। फिर यहाँ पे मैंने ये चम्मच ले लिया है, फोक ले लिया, उससे ना मैं इसको मिक्स कर लूँगी। तो ये 2 चीज़ें आपके पास लाजमी होनी चाहिए केक बनाते वक्त, एक स्पैचुला और एक फोक। तो यहाँ पे फिर मैंने वनीला एसेंस डाल दिया 1 टीस्पून के बराबर। तो मेरे पास ख़त्म हुआ था, ये तकरीबन 1 टीस्पून होगा या हाफ़ टीस्पून होगा, मैंने वो ऐड कर दिया सारा। फिर यहाँ पे उसको मिक्स करके साइड पे कर देना। हमने जग में जो जर्दी की डाली है, सफ़ेदी डाली है ना, सॉरी, तो उसमें हमने चीनी ऐड कर दी है, 1 कप चीनी। 1 कप मैंने ऑयल लिया तो 1 कप चीनी ऐड कर दूँगी। इसको हम ब्लेंड कर लेंगे तकरीबन 5 से 6 मिनट। जितना इसको अच्छा ब्लेंड करेंगे उतना केक आपका सॉफ्ट बनेगा, अच्छा बनेगा। फिर वो जो मिक्सचर हमने बना के रखा है साइड पे, उसको भी हम ऐड कर देंगे। इस तरह से थोड़ा थोड़ा करके ऐड करते जाएंगे। इससे बहुत ज़बरदस्त बनता है बैटर इसका, और केक भी हमारा अच्छा बनता है। एक साथ सारी चीज़ें वैसे भी मैंने बनाया हुआ है, कई दफ़ा मैंने रेसिपीज़ शेयर की हुई हैं। एक साथ सारी चीज़ें मैं डाल देती हूँ। तो इस तरह से अगर करेंगे ना स्टेप बाय स्टेप, तो आपका केक ना बहुत सॉफ्ट और जालीदार बनेगा। तो यहाँ पे मैंने सारी चीज़ें ना निकाल ली हैं, इसमें बाउल में मिक्सचर को निकाल लिया। फिर इसको मैदा में डाल दूँगी। अच्छा, मैदा मैंने ना कप से मेयर करके ना एक दूसरे में मग में मैंने डाल के रख दिया है। तो मैं थोड़ा थोड़ा करके ना इस तरह से डालती जाऊँगी छान के। तो इस तरह से सारा एक साथ नहीं डालना, या तो फिर वो मैदा ज़्यादा हो जाता है या फिर कम हो जाता है। तो आप ना कोशिश किया करें, थोड़ा थोड़ा डालते जाएँ, फिर मिक्स करते जाएँ। फिर देखें कि जिस तरीके से ना हमें चाहिए इसकी, मतलब केक के लिए ये बैटर, तो तब फिर हाथ रोक दें, फिर रोक लें, मतलब मैदा और ना डालें, ऐड ना करें। फिर यहाँ पे 1 टीस्पून मैंने डाल दिया बेकिंग पाउडर और चुटकी भर मैंने डाल दी ऑरेंज फूड कलर। तो इससे ना केक का टेस्ट, कलर बहुत मज़े का दिखता है, जैसे बाज़ार वाला केक होता है ना, बिल्कुल सेम वैसे दिखता है। फिर यहाँ पे मेरे पास है टूटी फ्रूटी, इस पर मैंने थोड़ा सा मैदा डस्ट करके ना इसको भी ऐड कर दूँगी। अच्छा, मैदा डस्ट करने से ये होता है, ये जो टूटी फ्रूटी होती है ना, ये नीचे नहीं बैठती। अगर आप इस पर मैदा डस्ट नहीं करेंगे तो इस सारी नीचे केक पैन के नीचे बैठ जाएगी। अच्छा, वैसे मुझे समझ नहीं आ रही इसकी, मतलब ये क्यों ऐसे होता है। अगर आपको इसका पता है कि ये ऐसे क्यों है, मतलब डस्ट करने से नीचे नहीं बैठती, अगर ऐसे बिना डस्ट किए हम डाल दें तो वो सारी फिर नीचे बैठ जाती है, मुझे कमेंट बॉक्स में लाजमी बताइएगा, क्योंकि मुझे खुद को भी पता नहीं है इस चीज़ का। लेकिन ये है कि एक तरीका है जो मैं करती हूँ, उससे ना वो मुझे पता है इस चीज़ का। फिर यहाँ पर मैंने थोड़ी सी बचा के रखी थी, ऊपर भी डाल दिए। अगर आपको पसंद नहीं है ज़्यादा टूटी फ्रूटी तो आप कम डाल दें। तो मुझे पसंद है इसलिए ना मैं ज़्यादा मैंने ऐड कर दिया है। तो इसकी जगह आप साथ में बादाम, उसके अलावा पिस्ता, अखरोट, ये भी चीज़ें डाल सकते हैं। तो मैंने सिर्फ टूटी फ्रूटी ऐड की है। फिर एक बड़ा सा पतीला हमने ले लेना है बेक करने के लिए। इसको मैंने 5 मिनट पहले रख दिया था गर्म होने के लिए। तो फिर इसके ऊपर मैंने अंदर वो रख दिया था स्टैंड रख के, उसके ऊपर केक रख के इसको मैंने 40 मिनट के लिए हल्की आंच पे पका लिया था, बेक कर लिया था। 40 मिनट के बाद ये देखिए माशाल्लाह हमारा केक बिल्कुल रेडी हो गया है। तो ये देखें इस तरह से ना बिल्कुल ज़बरदस्त सा रेडी हो गया है। मैं इसकी आपको कटिंग करके दिखाऊंगी अभी, तो कैसे ये जालीदार बना है और फुला हुआ बना है ये केक हमारा। बहुत मज़े का बना था। आप इसको टी टाइम भी बना के खा सकते हैं, और उसके अलावा अचानक मेहमान आ जाएं तो तब भी आप बना के खा सकते हैं, या फिर अचानक कभी आपको भूख लग जाती है, मीठा खाने को दिल कर रहा होता है, तो तब भी आप इसको बना के खा सकते हैं। तो मैं आपको चेक करवाती हूँ। यहाँ पे ये देखें हमारा कितना ज़बरदस्त केक बना था।
तो इस तरह से इसके पीसेस कर लेने हैं, कट कर लेने हैं। अच्छा, ये मेरे घर वालों ने बहुत शौक़ से खाया था ये केक। अच्छा, मैंने ज़्यादा इसलिए बनाया क्योंकि 1-2 दिन रखा रहता है तो बच्चे खा लेते हैं जब भूख लगती है, या फिर चाय के टाइम दिल कर रहा होता है कुछ खाने का, तो ये मैं फिर बना के रख देती हूँ। फिर जब चाय के साथ कुछ खाने के लिए नहीं होता तो तब ये खा लेते हैं। तो ये बहुत मज़े का होता है। और वैसे भी मेरे बच्चे ना बाज़ार की चीज़ें बहुत कम खाते हैं, तो मुझे खुद को भी बाज़ार की चीज़ें अच्छी नहीं लगती। मैं कोशिश करती हूँ मैं घर में चीज़ें बनाऊँ। तो ये देखिए माशाल्लाह हमारा केक बिल्कुल रेडी हो गया है। जालीदार और सॉफ्ट केक बना था। अगर मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक कर दें, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। अल्लाह हाफ़िज़।